हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप सब लोग। आज हम बनाने जा रहे हैं एक सीरीज मीटर। आप देख सकते हैं मेरे पास एक बटन है और एक सॉकेट है और एक बल्ब होल्डर है। एक सीरीज मीटर बनाने के लिए हमें इन तीन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। तो हम इसे पहले बोर्ड पे फिक्स कर देते हैं। फिक्स करके इसके सारे जो आप नट हैं उसको अच्छी तरह से टाइट कर दें। सब लगा दिए, हल्का फुल्के से टाइट कर लेते हैं। और देख सकते हैं यही बटन और सॉकेट और बल्ब होल्डर तीनों मैंने लगा दिए हैं। अब इसकी वायरिंग करेंगे। मैं आपको बता दूं, सीरीज जैसे सीरीज बोर्ड या टेस्टिंग बोर्ड जो है उसे सीरीज बोर्ड इसीलिए कहते हैं क्योंकि जो सॉकेट और जो बल्ब होल्डर है इनका सीरीज कनेक्शन करते हैं। हमने इसमें सॉकेट, बल्ब होल्डर और एक बटन इस्तेमाल किया है, तो इन तीनों को सीरीज में हम कनेक्ट करेंगे। अब सीरीज किसे कहते हैं? सीरीज इसे कहते हैं कि एक की इनपुट जो है दूसरे की जो पहले की जो आउटपुट है वो निकल के दूसरे की इनपुट पे लगेगी और दूसरे की आउटपुट निकल के तीसरे की इनपुट पे लगेगी। मतलब ये है कि एक जगह हम तार लगाएंगे बटन पे, तो बटन की दूसरी साइड निकल के सॉकेट पे लगेगी और सॉकेट की दूसरी साइड निकल के बल्ब होल्डर पे लगेगी और हमारी दूसरी जो तार है वो लग जाएगी बल्ब होल्डर पर। तो इसी तरह सीरीज कनेक्शन ऐसे कहते हैं। मैं आपको करके बताता हूँ, आप भी देख लीजिएगा। पहले जो हम आपके स्क्रू हैं इनको सबको लूज कर देते हैं, इसको खोल देते हैं। उसके बाद देख लें, बल्ब होल्डर से मैं स्टार्ट किया। अच्छी तरह से टाइट कर दिया। उसकी दूसरी साइड हम सॉकेट में लगा देंगे। इसे भी अच्छी तरह से टाइट कर देंगे ताकि कोई लूजनेस न रहे। हो गया टाइट। और अब हम दूसरी अपनी तार लगाएंगे। पहले आप तार देख सकते हैं, बल्ब होल्डर से सॉकेट में लगा दिए। अब सॉकेट से दूसरी तार निकल के बटन पे लगेगी। चलो तो लगाते हैं दूसरा। जो है ये सॉकेट की जो दूसरी साइड है यहाँ से हम लगा लेंगे, इसको अच्छी तरह से टाइट कर देंगे। और लगाने के बाद इसको अच्छी तरह से टाइट कर देंगे। और दूसरी साइड जो है इसकी हम बटन में लगाएंगे। टाइट हो गया। अभी इसकी जो दूसरी साइड है इसको बटन में लगा लेंगे। देखते हैं सीरीज कनेक्शन एक से निकल के दूसरा में गया, दूसरे का जो कनेक्शन है वो निकल के तीसरे इसमें चला गया। तो इसी तरह से सीरीज में कनेक्शन करना कहते हैं। इसको वायर स्ट्रिपर से स्ट्रिप कर देंगे या वायर छील देंगे। इसको हम लगा देंगे बटन में। लगा दिया। अब इसे अच्छी तरह से
उसका स्क्रू है, पूरी तरह से डबल करके लगा दो। इसको लगा दिया है और इसका जो स्क्रू है इसे अच्छी तरह से टाइट कर लेंगे ताकि कोई लूजनेस वगैरह ना रहे। टाइट हो गया। अब जो हमारी वायर से मेन तार आएगी जो हम सॉकेट से लगाएंगे उसे यहाँ पे बल्ब सॉकेट पे और एक साइड बटन पे लगा देंगे, तो ये पूरा एक सीरीज कनेक्शन बन जाएगा। तो सॉकेट जो है फ्री रहेगी। सॉकेट पे जब अपनी तार लगा के शॉर्ट करेंगे तो इसका बल्ब ऑन होगा। तो इसी तरह ये एक सीरीज बोर्ड बन जाएगा। चलें अभी इसके स्विच के कनेक्शन करते हैं जो वायर हम मेन वायर लगाएंगे। इसमें से डाल देते हैं तो बोर्ड में लगा लेते हैं। एक साइड हम लगा लेते हैं बल्ब होल्डर पर। अच्छी तरह से टाइट कर लेते हैं। और इसकी दूसरी साइड हम लगा लेते हैं बटन पे और इसे भी अच्छी तरह से टाइट कर लेते हैं। जब हम बटन ऑन करेंगे कनेक्शन हमारा सॉकेट पे आ जाएगा। सॉकेट पे हम जो दो तारें हैं इसको यूज करके मुकम्मल सीरीज कनेक्शन करेंगे। अब ये एक सीरीज बोर्ड बन गया। अब हम इसे चेक करेंगे। सीरीज बोर्ड में हम कोई भी अप्लायंसेस ये चलाते हैं, अगर उसकी शॉर्टेज हो तो उसको पता चल जाता है। एक सीरीज में हम एक बल्ब लगा लेंगे। अभी मेरे पास कोई ज़्यादा लोड का बल्ब नहीं है, इसीलिए मैं ये सेवर लगा रहा हूँ चेक करवाने के लिए, वरना इस पे 100 वाट का या फिर 200 वाट का बल्ब लगाना चाहिए। मैं आपको दिखा देता हूँ। बल्ब लगा दिया है, इसको शॉर्ट करके दिखाता हूँ। देख सकते हैं आप बल्ब जल रहा है। तो ये एक सीरीज बोर्ड बन गया। अब इस सॉकेट पे एक दो तारें आप इस्तेमाल करेंगे किसी एक स्विच में लगा के किसी भी चीज़ को चेक करने के लिए। मैं अभी आपको दो तारें कोई सी भी लगा के चेक करवा देता हूँ। आप देख सकते हैं इसी तरह इन दो तारों से हम किसी भी चीज़ को चेक कर सकते हैं। आप अगर दोनों को शॉर्ट करेंगे, आपस में टच करेंगे तो ये बल्ब जलेगा। और अगर आप किसी अप्लायंस को चलाएंगे तो अप्लायंस चलेगी, अगर वो शॉर्ट होगी तो वो अप्लायंस नहीं चलेगी और ये बल्ब जलेगा। और इसी तरह आप किसी भी मोटर की वाइंडिंग वगैरह भी इसी से चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों अब तक यही था। अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आ रही हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन दबा दें। शुक्रिया।